अलकुम वेलकम टू माई चैनल शानदार जायका विद अलीशा आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ तिल की चटनी की रेसिपी ये हैदराबादी खानों में या नेपाल वगैरह में ये बहुत ज़्यादा मशहूर है ये रेसिपी इसके लिए मैंने वाइट वाले तिल लिए इसको हल्का सा रोस्ट कर लेंगे और साथ में गोल वाली लाल मिर्चें आपके पास जो भी हो लाल मिर्च खुश्क वाली वो शामिल कर सकते हैं इसमें और इसको हल्की आंच पे रोस्ट करेंगे तेज़ आंच पे नहीं करेंगे ताकि ये जल ना जाए और ज़्यादा भी नहीं रोस्ट करेंगे चम्मच चलाते रहेंगे इसका हल्की आंच पे ताकि ये नीचे भी ना लगे और इसमें जो नमी वग़ैरह है वो ख़त्म हो जाए आप देख सकते हैं ये बिल्कुल जो है हमारी मिर्च वग़ैरह भी और तिल भी जो है रोस्ट हो चुके हैं मैंने चूल्हा जो है बंद कर दिया है अभी भी पैन को मैं क्योंकि पैन जो है वो गर्म है तो इसको चला रही हूँ और इसको ठंडा कर लेंगे इसके बाद मैंने धनिया पुदीना लिया है हरी मिर्चें ली हैं इनको ब्लेंडर में शामिल कर दिया मैंने बहुत इजी रेसिपी है बहुत जल्दी तैयार हो जाती है बनकर लहसुन अदरक शामिल कर दिया इसमें और एक टमाटर उसको काट के इसमें शामिल कर देंगे हम इसके बाद जो मैंने तिल और मिर्च को ड्राई रोस्ट किया था उनको शामिल कर दिया लेकिन उनको गर्म शामिल नहीं करना हमने ठंडा कर लेना है फिर शामिल करना है नहीं तो जो तेल ऑयल वग़ैरह जो निकल आता है तिल का इसके बाद मैंने हंसबे ज़रूरत नमक शामिल कर दिया इसको इसमें और इसको हम चला लेंगे इमली का पल्प भी मैंने इसमें शामिल किया था वो स्किप हो गया थोड़ा सा तो इमली का पल्प भी आप इसमें शामिल कर लीजिएगा इसके बाद इसको हम ब्लेंड कर लेंगे पानी डालने की ज़रूरत नहीं है जब आप इमली का पल्प इसमें शामिल कर देंगे तो इसको हम आप निकाल लेंगे सारी को ये देखिए अच्छे से ज़्यादा बिल्कुल भी फाइन पेस्ट नहीं है इसका हल्की दरदरी सी है ऐसे ही हमें इसको रखना है इसके बाद हम इसके ऊपर तड़का लगाएंगे उसके लिए मैंने जो है पैन लिया उसमें ऑयल शामिल कर दिया ऑयल ये गरम हो जाए हल्का सा इसमें मैंने राई दाना शामिल किया मेथी दाना वन फोर्थ टेबल स्पून है टी स्पून शामिल किया है ज़्यादा नहीं और कड़ी पत्ता कड़ी पत्ता इजीली मिल जाता है ये ड्राई किया हुआ पंसारी की दुकान से भी मिल जाता है और फ्रेश भी मिल जाता सब्ज़ी वाली दुकान पर इसको शामिल कर देंगे हम ये बहुत अच्छा एक तीखा तीखा फ्लेवर देता है आपको इसको हल्का सा जब ये हो जाएगा रोस्ट ये सारी चीज़ें तो हम इसको चटनी के ऊपर जो की हमने बनाई है उसके ऊपर शामिल कर देंगे ये, ये बघार भी लग जाएगा और ये हमारी गार्निश भी हो जाएगी ये देख सकते हैं आप कितनी ज़्यादा ये यम्मी रेसिपी लग रही है बहुत टेस्टी बनकर तैयार होती है इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा आपको आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अल्लाह हाफिज़